यो, तो आज हम एक ऐसे कीबोर्ड के ऊपर बात करने वाले हैं जो कि बजट कीबोर्ड सेगमेंट में बहुत ज्यादा पॉपुलर है। जैसे आई एम टॉकिंग अबाउट रेड गियर ब्लेज 3 और यू कैन से रेड गियर ब्लेज 7। बस इन दोनों में सिर्फ लाइटनिंग का ही फर्क है। इसमें 3 लाइट्स मिलती हैं आपको और इसमें आपको 7 लाइट्स मिलती हैं। बस इन दोनों में इतना ही डिफरेंस है। तो एज पर दी इन्फो ये एक सेमी मैकेनिकल कीबोर्ड है। और जिन लोगों को नहीं पता कि सेमी मैकेनिकल कीबोर्ड क्या होता है, लेट मी शो यू। तो रहता तो ये एक मेम्ब्रेन कीबोर्ड ही है, बस डिफरेंस इतना रहता है इसको जो कीज रहती है वो इसके पैनल से बहुत ज्यादा उठी हुई रहती है, जस्ट लाइक दिस एंड दिस एंड दिस। और एक मेम्ब्रेन कीबोर्ड को सेमी मैकेनिकल कीबोर्ड कहने का मोटिव सिर्फ ये रहता है कि जब आप एक सेमी मैकेनिकल कीबोर्ड को यूज करेंगे तो आपको 70 से 80% ऐसा लगेगा कि आप एक मैकेनिकल कीबोर्ड ही चला रहे हैं। ओके, इस कीबोर्ड और एक ओरिजिनल मैकेनिकल कीबोर्ड में सबसे बड़ा डिफरेंस ये है कि इसकी कीज में आपको कोई, So if I show you कि आपको किसी की में कोई स्विच देखने को नहीं मिलता है। लाइक काफी लोगों को पता होगा मैकेनिकल कीबोर्ड बहुत से स्विचेस के साथ आते हैं, लाइक ब्लू, रेड, ब्राउन एंड मोर। और वीडियो की स्टार्टिंग में मैंने आपको ये चीज इसलिए कहा था कि जब आप ये कीबोर्ड को यूज करेंगे तो आपको 70% ही सिर्फ मैकेनिकल कीबोर्ड की फील आएगी। एंड इफ यू आस्क मी व्हाई डोंट 100%, तो इसका आंसर बहुत ही सिंपल है। तो एज वी ऑल नो, मैकेनिकल कीबोर्ड जाने जाते हैं उसकी साउंड की वजह से। एंड ये चीज तो ऑब्वियस है कि इस कीबोर्ड में हमें कोई स्विच देखने को नहीं मिलता। सो यार, इसका साउंड भी मैकेनिकल कीबोर्ड जैसा नहीं है। वेट, लेट मी शो यू। ओके, तो ये है हमारे पास रेड गियर ब्लेज 3 और ये है मेरे पास एक मैकेनिकल कीबोर्ड। सो ये एक सेमी मैकेनिकल कीबोर्ड है और ये एक मैकेनिकल कीबोर्ड है। बाकी बातें बाद में करेंगे, सबसे पहले आप इसका साउंड सुनिए। ओके, तो अगर मैं बात करूं इसके गेमिंग एक्सपीरियंस की, तो इसका गेमिंग एक्सपीरियंस तो मुझे डिसेंट लगा। उसका सबसे बड़ा रीजन ये है, तो ये मैं अपनी बढ़ाई नहीं कर रहा हूं, पर ये फैक्ट है जब भी कोई हार्डकोर गेमर गेम खेलने बैठता है तो उसे इस चीज से फर्क नहीं पड़ता कि कीबोर्ड कैसा साउंड कर रहा है। बस उसे एक चीज मैटर करती है, वो है रिस्पॉन्स टाइम, और वो भी इस कीबोर्ड का बहुत अच्छा है। तो इसमें आपको 3 लाइट्स मिल जाती हैं, एक है रेड, ब्लू और पर्पल। लाइक पर्सनली बताऊं तो मुझे इसका रेड कलर बहुत ज्यादा पसंद है क्योंकि ये मेरे लैपटॉप की बैकलाइट से बहुत ज्यादा सिमिलर है। एंड हाँ, इसमें जो सिर्फ आपको 3 कलर्स मिल रहे हैं। इसका एक 7 कलर वाला वेरिएंट भी आता है जो इससे लगभग 200 ज्यादा महंगा है। एंड FN प्लस पेज की से आप इसकी ब्राइटनेस भी कंट्रोल कर सकते हैं। लाइक इसकी ब्राइटनेस की 3 मोड्स हैं एंड आपको एक ब्रीदिंग मोड भी मिलता है जिसमें ये कीबोर्ड तीनों कलर पे लूप होता रहता है, जस्ट लाइक दैट। बस अब इस कीबोर्ड के लिए ज्यादा क्या कहना। अगर अभी आप इसे Amazon पे चेक करेंगे तो ये आपको 999 का मिलेगा और 999 की प्राइस में ये बहुत अच्छा कीबोर्ड है। आई विल सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो, बाय।